है मेरे दोस्तों, आपके चैनल में इजी कुकिंग रोशन। वेलकम टू माय किचन। आज हम आज हम ऑनियन का ऑमलेट बनाएंगे। ऑनियन का ऑमलेट लिए एक ऑनियन, एक चिल्ली, थोड़ा हरा धना और थोड़ा करी पत्ता। चलो हम इसको काट लेंगे। फर्स्ट पहले ऑनियन को काट लेंगे एकदम बारीक। ऑनियन को बारीक से चॉप कर लें। उसके बाद चिल्ली को चॉप कर लेंगे बारीक से। उसके बाद करी पत्ता को भी बारीक से चॉप कर लेंगे। उसके बाद एक गिलास लेंगे, उसमें सब कटा हुआ उसमें मिक्स करेंगे, डालेंगे। उसके बाद में थोड़ा सा नमक डालेंगे। थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। उसके बाद अंडे को ब्रेक करेंगे, कट करके कट में डालेंगे। उसके बाद अच्छा सा मिक्स करेंगे, पूरा मिक्स कर लेंगे। तो ऑमलेट को अच्छा मिक्स कर लेंगे। चलो रेडी हो गया, मिक्स रेडी हो गया। उसके बाद स्टव ऑन करेंगे। दो स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल अच्छा सा गर्म होना है, गर्म होने तक इंतजार करेंगे हम। गर्म होने तक इंतजार करेंगे। के बाद में बहुत ही टेस्टी ऑमलेट पक रहा है।
कितना अच्छा ऑमलेट है, बहुत ही अच्छा। देखिए, पलटा लेंगे। बाहर से आ रहा है साउंड, इग्नोर कीजिए। चलो रेडी हो गया। दिखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है, बहुत ही सुंदर है, कितना अच्छा दिख रहा है। चलो हम इसको टेस्ट करेंगे। मुझे तो बहुत टेस्टी लग रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत टेस्टी है, एकदम टेस्टी है। वाह वाह, बहुत बढ़िया। मैंने भी खाया, बहुत बढ़िया है, बहुत ही टेस्टी है। बहुत बढ़िया है, जरूर बना के खाना घर पर। उसका स्वाद देखे। बहुत ही आम तरह आप लोग आमलेट बनाते हैं, लेकिन इस तरह नहीं होता है। बहुत सी जगह देखा है, मैं भी होटल में खाया हूँ, कहीं खाया हूँ, लेकिन इतना टेस्ट नहीं होता है। ऑनियन ऑमलेट बहुत ही टेस्टी, एकदम बढ़िया है। आप जरूर घर पे बना के खाना। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबाना, और लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन दबाएं और कमेंट कर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। और कमेंट करके बताइए आपको अगली रेसिपी क्या चाहिए, जरूर बता के करके बताऊंगा। थैंक यू मेरा। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद।